नमस्कार दोस्तों, न्यूज़ हिंदी टीवी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। खांसी का इलाज करने गई युवती, गलत पोजीशन पर मिला दिल। अमेरिका में एक युवती पिछले 2 महीने से खांसी के परेशान चल रही थी। जब वो डॉक्टर्स के पास इस समस्या के समाधान के लिए पहुंची, डॉक्टर्स ने जब इस लड़की का इलाज शुरू किया तो उन्हें पता चला कि उनका दिल गलत पोजीशन पर है। क्लेयर ने इसके बाद टिकटॉक वीडियो को सहारे अपनी स्टोरी शेयर की। शिकागो में रहने वाली 19 साल की क्लेयर मैक का जून के महीने में हाथ कट गया था, जिसके बाद वो टेटनस का इंजेक्शन लगवाने के लिए डॉक्टर्स के पास गई थी। चूँकि क्लेयर पिछले 2 महीने से खांसी से भी जूझ रही थी, उन्होंने लगे हाथ इस बीमारी को लेकर भी डॉक्टर से सवाल किया था। क्लेयर ने अपने वीडियो में बताया कि वो एक स्टूडेंट है और अक्सर खांसी जुकाम से जूझती है, क्योंकि वो नाइट लाइट में पार्टी टाइम जॉब करती है। पिछले महीने जब कोरोना गाइडलाइंस के हिसाब से शिकागो खुलना शुरू हुआ था, तब क्लेयर को जुकाम हुआ था, जो दवा से भी ठीक नहीं हो रहा था। क्लेयर को बताया गया कि उन्हें फेफड़े का इन्फेक्शन है, जिसके बाद उन्हें एक्सरे करने के लिए लाया गया। एक्सरे के सामने आने के बाद डॉक्टर्स हैरान रह गए। क्लेयर ने अपने वीडियो में बताया कि डॉक्टर्स के एक्सरे एक्सप्रेशन हैरत भरे थे। उन्होंने मुझसे कहा कि क्या आप जानती हैं कि आपका दिल गलत दिशा में है। क्लेयर के जब अपने घर वालों को अपनी कंडीशन के बारे में बताया तो उन्होंने अलग अलग तरह से रिएक्ट किए। क्लेयर ने बताया कि उन्होंने इससे पहले कभी एक्सरे नहीं कराया गया था, जिसके कारण कि उन्हें अब तक अपने दिल को पोजिशनल के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। गौरतलब यह है कि डेक्स्ट्रोकार्डिया एक दुर्लभ कंडीशन है जो जन्म से ही होती है। इस कंडीशन में दिल को पोजीशन बाएं तरफ होने की जगह दाएं तरफ होती है। दुनिया भर में 1% के भी कम लोग इस कंडीशन के साथ पैदा होते हैं। गौरतलब पर डेक्स्ट्रोकार्डिया से व्यक्ति की जान को खतरा नहीं होता है और ज़्यादातर ऐसे में किसी मेडिकल फॉलोअप की ज़रूरत भी नहीं होती है। क्लेयर ने टिकटॉक पर अपने इस अनुभव को शेयर किया है और वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है।